1020 का टायर है, एमआरएफ का है। आप देख ही सकते हो पूरा फ्रेश बेदाग टायर है अंदर से। 2021 का मैन्युफैक्चरिंग डेट में है। अभी कंपनी भी देख सकते हो। ये जो टायर है बोरिंग गाड़ी जो रहती है ना उसके लिए बेचा है। रिबॉन्ड में सबसे अच्छा ब्रांडेड कंपनी का बेल्ट है जिसका नाम है मिडास। आप बेल्ट के ऊपर नाम भी देख सकते हो। कितने भी लोडिंग रनिंग के लिए चला सकते हैं। बहुत ही बढ़िया टायर है, आसानी से बेल्ट घिसता नहीं है। आपको भी ऐसा टायर चाहिए तो अपने पास ढेर सारा माल अवेलेबल है।